नमस्कार साथियों, मैं अश्विनी गौतम हैप्पी फैमिली हैप्पी इंडिया पे आपका स्वागत करता हूं। और आज हम बात करने जा रहे हैं टॉप 5 ऐसे उपायों के बारे में जिनको अपनाकर हम खर्राटों की समस्या से बच सकते हैं। दोस्तों, खर्राटों को इंग्लिश में स्नोरिंग कहते हैं। जैसा कि आपको पता है, खर्राटे आजकल एक सामान्य और गंभीर बीमारी बन चुकी है। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए ताकि टाइम पर आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलती रहे। साथियों, जो सबसे पहला उपाय है वो है, आपको करना क्या है फ्रेंड्स, आपको अपने सोने के तरीके में बदलाव करना है। कई फ्रेंड्स बिल्कुल सीधे होकर लेटते हैं, जो कि आयुर्वेद के अनुसार बिल्कुल ही गलत है। दोस्तों, अगर आपको खर्राटे आते हैं और आप सीधे होकर लेटते हो तो इसको तुरंत बंद कर दीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, आप करवट लेकर सोना स्टार्ट कीजिए। अब दोस्तों, जो सोने के हिसाब से जो सबसे अच्छी करवट है वो है लेफ्ट साइड करवट, मतलब कि बाईं तरफ होकर सोना। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आपको ज़्यादा ही प्रॉब्लम है तो आप बाईं करवट लेकर सो सकते हैं या लेफ्ट करवट लेकर सो सकते हैं। आप कुछ ही दिनों में महसूस करेंगे कि आपकी खर्राटों की समस्या या तो कम हो चुकी होगी या बिल्कुल ही ख़त्म हो चुकी होगी। उपाय नंबर 2, फ्रेंड्स, आपको गर्म पानी का सेवन करना है। जैसे आप सोने लगे उससे पहले आप 1 गिलास गर्म पानी पी लीजिए। उससे होगा क्या दोस्तों, जो गले की नलियाँ होती हैं वो गर्म पानी पीने से खुल जाती हैं और फ्रेंड्स हम आसानी से सांस ले पाते हैं। तो इसलिए दोस्तों, आप सोने से पहले गर्म पानी पीने की हैबिट को डाल लीजिए। कुछ ही दिनों में आप महसूस करेंगे कि आपके खर्राटे या तो बिल्कुल कम हो चुके होंगे या फिर बिल्कुल ही ख़त्म हो चुके होंगे। उपाय नंबर 3, फ्रेंड्स, आपको अपना वेट कम करना है। वेट अगर आपका ज़्यादा है, अगर आप मोटे हैं तो दोस्तों नेचुरली आपको खर्राटों की समस्या होने के जो चांसेस हैं वो काफ़ी बढ़ जाते हैं। तो फ्रेंड्स, इसलिए आप अपना मोटापा कम करें। इससे होता क्या है, जिस प्रकार मोटापे से हमारे पूरे शरीर में चर्बी चढ़ जाती है दोस्तों, उसी तरीके से हमारे गले में भी चर्बी बढ़ जाती है, जिससे जो ऊतक होते हैं, टिश्यूज होते हैं, उनकी संख्या काफ़ी बढ़ जाती है और खर्राटे आने शुरू हो जाते हैं। ठीक है दोस्तों, इसलिए अगर आप खर्राटों की समस्या से निजात पाना चाहते हैं दोस्तों, तो आप अपना वेट कम करें। वेट कम कैसे होगा दोस्तों, इसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाई हुई है, आप ऊपर आई कार्ड में देख सकते हैं। उपाय नंबर 4, फ्रेंड्स, आपको हल्दी वाला दूध पीना है। रात को आप 1 चुटकी मतलब कि हल्दी की डाल लीजिए और दूध को गर्म कर लीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, उससे होगा क्या, आपकी इम्यूनिटी भी बढ़ेगी और दोस्तों जो किसी में सूजन हो जाती है गले वगैरह में, तो वो भी ठीक हो जाती है। और दोस्तों, आपका जो श्वास प्रक्रिया है, रेस्पिरेशन सिस्टम, वो ठीक हो जाता है। तो दोस्तों, अगर आपको खर्राटों की समस्या है तो आप हल्दी वाला दूध भी पी सकते हैं। उपाय नंबर 5, फ्रेंड्स, आपको अपनी डाइट में प्याज का ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग करना है, क्योंकि दोस्तों खर्राटों की बीमारी में प्याज को रामबाण माना गया है। आयुर्वेद में दोस्तों इसको रामबाण कहा गया है। तो जितना आप ज़्यादा प्याज लेंगे अपनी डाइट में, उतना ही खर्राटों की समस्या कम होती चली जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो आप आज से ही अपनी डाइट में प्याज का यूज स्टार्ट कर दीजिए। इसके अलावा दोस्तों कुछ हमें सावधानियाँ भी रखनी है, जैसे धूम्रपान नहीं करना, शराब को नहीं पीना फ्रेंड्स, और नींद 6 से 7 घंटे की आपकी होनी ही चाहिए। इसके अलावा दोस्तों, आप रात का भोजन हल्का ही रखें, भारी भोजन ना लें। ठीक है फ्रेंड्स, और अपनी नाक को दोस्तों साफ़ सुथरा रखें, मतलब कि आपको जुकाम वगैरह ना हो। ठीक है दोस्तों, तो ये कुछ सावधानियाँ भी हैं जो हमको रखनी है। अगर दोस्तों आप ये सब कुछ अपनाते हैं तो कुछ ही दिनों में आपकी खर्राटों की समस्या बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगी। आपको वीडियो कैसा लगा दोस्तों, कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।